नमस्कार स्टूडेंट्स, एलडीसी 2026 के अभ्यर्थियों के लिए टाइपिंग टेस्ट से जुड़ा एक इम्पोर्टेंट अपडेट सामने आया है। अगर आपने भी एलडीसी 2026 की लिखित परीक्षा दी है और टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं तो ये जानकारी आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष आलोक राज जी के सोशल मीडिया पोस्ट का एक स्क्रीनशॉट सामने आया है। इसमें एक अभ्यर्थी ने एलडीसी टाइपिंग टेस्ट की संभावित तारीख के बारे में सवाल पूछा है और इसके जवाब आया है कि जनवरी 2027 के अंतिम सप्ताह में संभावित है। उसके आसपास टाइपिंग टेस्ट का प्लान है। लेकिन यहाँ मैं आपको एक बात स्पष्ट रूप से बता देना चाहता हूँ, इसे अभी फाइनल एग्जाम डेट नहीं माने। यह केवल एक संभावित प्लान या टेंटेटिव टाइमिंग है। जब तक कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन या डिटेल्ड शेड्यूल जारी नहीं हो जाता, तब तक इसे अंतिम तारीख नहीं माना जाना चाहिए। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात है, आपको क्या करना है। अगर आपने एलडीसी का रिटन एग्ज़ाम दिया और आपके मार्क्स अच्छे बन रहे हैं तो रिजल्ट का इंतज़ार नहीं करना, आपको वेट नहीं करना है रिजल्ट का। आपको आज से टाइपिंग की तैयारी शुरू करनी है। अधिकतर स्टूडेंट्स की तैयारी टाइपिंग प्रैक्टिस बहुत अच्छे से चल रही है। अब आपका टाइपिंग टेस्ट अगर मान लो जनवरी के आसपास होता है, जनवरी 2027, तो आपके पास तैयारी के लिए बहुत पर्याप्त अच्छा समय मिला आपको। इसलिए इस समय का पूरा फ़ायदा उठाइए और आज से नियमित टाइपिंग प्रैक्टिस शुरू कर दीजिए। शुरू में आपको क्या करना है, शुरुआत में आपको एक्यूरेसी पे ध्यान देना है। टाइपिंग की प्रैक्टिस करते समय आपको एक्यूरेसी पे ध्यान देना है, स्पीड पे ध्यान नहीं देना। और उसके बाद धीरे धीरे स्पीड बढ़ाइए। हिंदी और इंग्लिश दोनों की आपको रेगुलर प्रैक्टिस करनी है और फिर टाइम टू टाइम आपको मॉक टेस्ट भी देना है। और ध्यान रखिए, टाइपिंग टेस्ट में स्पीड तो इम्पोर्टेंट है ही, उसके साथ एक्यूरेसी भी बहुत इम्पोर्टेंट है। इसलिए शुरुआत से कम गलतियों के साथ आपको टाइपिंग करने की आदत डालनी है। अब इस भर्ती में क्या, कई स्टूडेंट्स के तो बहुत अच्छे मार्क्स आ रहे हैं और कई स्टूडेंट्स, जिन स्टूडेंट्स के थोड़े नंबर कम आ रहे हैं, वो सबसे ज़्यादा परेशान हो रहे हैं और चिंतित हो रहे हैं कि क्या पता इतने नंबर पर टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा या नहीं जाएगा। दिन भर इसी उलझन और कन्फ्यूजन में रहते हैं और इस वजह से प्रॉपर मन लगा टाइपिंग भी नहीं कर पा रहे हैं। तो ऐसे बॉर्डर लाइन मार्क्स वाले स्टूडेंट्स को मेरी सलाह है कि वो बिल्कुल कन्फ्यूजन न हो और दिन में कम से कम 2 से 3 घंटे मन लगा टाइपिंग करें। इसलिए टाइपिंग इसलिए जिन विद्यार्थियों ने अभी तक टाइपिंग शुरू नहीं की है, उनके लिए मेरी सलाह है कि आज से ही आपको टाइपिंग शुरू कर देनी है। क्योंकि अभी से जो तैयारी करने वाले विद्यार्थियों के पास अपनी स्पीड और एक्यूरेसी मजबूत करने के लिए जनवरी 2027 तक काफ़ी टाइम मिल जाएगा, कम से कम 4 महीने मान ही लो। तो स्टूडेंट्स, जो स्क्रीनशॉट में जो आप देख रहे हो वो अभी केवल संभावित तारीख है। जैसे ही कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से टाइपिंग टेस्ट की ऑफिशियल डेट या डिटेल्ड आरएसएस भी जारी कर देगा, मैं आपको उसकी पूरी जानकारी दूंगा। तो एलडीसी 2026 की ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स और टाइपिंग टेस्ट की प्रैक्टिकल प्रिपरेशन के लिए हमारे चैनल राजस्थान एग्जाम्स विद महेंद्र आर को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली महत्वपूर्ण वीडियो में, तब तक मेहनत करते रहिए, टाइपिंग प्रैक्टिस करते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।